अस्सलाम वालेकुम दोस्तों क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। इस गाड़ी का हमने चैम्बर खोला हुआ था, तो चैम्बर किस वजह से खोला है वो मैं आपको बता देता हूँ। हमने इस इंजन को स्टार्ट किया है, आवाज़ किस तरह की आ रही थी, ऐसे कुछ आवाज़ आ रही थी। ठीक है, आवाज़ किस चीज़ की थी, हमें जो अंदाज़ा लगा नीचे से जो ऑयल पंप का पाइप होता है और नीचे से जो जाली लगी होती है वो चैम्बर में टच हो रही थी, चैम्बर को लग रही थी। तो जब वो चैम्बर में लगती है तो आवाज़ कुछ इस तरीके की आती है जैसे कि वाइब्रेशन हो रही हो नीचे की तरफ से, चैम्बर की तरफ से। अगर आप हाथ लगाएंगे तो आपको हल्की हल्की सी वाइब्रेशन महसूस होगी। और जिस तरह से मतलब मोबाइल में वाइब्रेशन होती है ना, आप नीचे रख दें तो उसमें आवाज़ आती है, इस तरह की कुछ आवाज़ आ रही थी। तो चल के मैं आपको दिखाता हूँ ये जब नीचे लगती है इसकी वजह क्या बन जाती है, जब ये नीचे लगे क्या नुकसान होने के चांस हैं। तो वीडियो को लाइक यहीं पे कर देना, फिर आगे आप भूल जाते हैं। चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, साथ में बेल आइकन दबा देना ताकि आपको हर न्यू वीडियो की अपडेट मिल सके। और कुछ लोगों तक न्यू वीडियो की अपडेट नहीं पहुंचती, तो उनसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा ये छोटी सी वीडियो मैं चला रहा हूं दरमियान में, ये आप ज़रूर देख लें। जिस तरह से इस वीडियो में आपको सेटिंग बताई जा रही है, आपने अपने फ़ोन की इस तरीके की सेटिंग करनी है ताकि आपको हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। हाँ जी, तो अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर दें। और अगर आपने पहले से सब्सक्राइब किया हुआ है तो आपने ये ज़रूर चेक कर लेना है बेल आइकन ऑल पे है या नहीं। और देन आपने बैक आ जाना है और यूट्यूब को फिर से ओपन करना है और आपने यूट्यूब की अपनी प्रोफाइल ओपन करनी है और देन आपने सेटिंग में आ जाना है और फिर आपने नोटिफिकेशन पे क्लिक करना है। और सेकंड नंबर पे जो सब्सक्रिप्शन लिखा हुआ आ रहा है, अगर तो ये ऑफ़ हो तो आपने इनेबल कर देना है और आपने फिर से बैक आ जाना है और आपने सीधा सेटिंग में जाना है। ऐप्स मैनेजमेंट आपका लिखा होगा या फिर ऐप्स होगा, आपने इसे और देन आपने यूट्यूब की प्रोफाइल ओपन करनी है और नोटिफिकेशन में जाना है आपने और शो नोटिफिकेशन को इनेबल कर देना है। आपने यूट्यूब की ऑल नोटिफिकेशन को अलाउ कर देना है। नीचे नोटिफिकेशन कैटेगरीज को भी आपने सबको अलाउ कर देना है। तो चलते हैं गाड़ी की तरफ, चैम्बर हमने खोल रखा है। तो ये देख सकते हैं आप, हमने चैम्बर जो है खोल रखा है, ये देखें। ओके, और इसका मसला मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखें, ये अगर आप गौर करें यहाँ से जो इसकी जाली है वो कट गई है। ये देखें, ये देखें, ये उसमें लगती रहेगी। और अगर यहाँ से देखें आप, कैमरे में मैं कोशिश कर रहा हूँ आपको दिखाने की, ये नीचे से लग रही थी और ये लग के इतनी ये लगी है यहाँ से, ये कट चुकी है, बिल्कुल यहाँ से ख़त्म हो गई। अगर हम आगे इसको ना खोलते ये और भी इसमें ढीली हो जानी थी और ये निकलने के भी चांस हैं। ये यहाँ पे घूम रही है, ये देखें, ये यहाँ से घूम रही है। मैं आपको दिखाता हूँ चैम्बर की तरफ से। तो ये इसका चैम्बर, तो यहाँ से आप देखें, यहाँ पे आपको वाज़े जो है इसके निशान नज़र आ रहे होंगे। ये देखें, ये और ये मुकम्मल आप देखें, यहाँ से ये पूरी लग रही है, ये देखें। ओके, यहाँ से ये पूरी लग रही है। तो अब इसकी वजह क्या है, ये क्यों लग रही है, इसमें दो मसले हो सकते हैं। एक मसला नहीं, एक मसला ये है कि नीचे की तरफ से ये टेढ़ा हो, ये ऊपर हो, उसकी वजह हो जाती है। यहाँ से मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ से ये देखें, अगर यहाँ पे कुछ चोट वगैरह लगी हो या फिर नीचे बाज़ दफ़ा जैक वगैरह लगा देते हैं, एक वजह ये हो जाती है। इसमें ये वजह नहीं है, ये नीचे से बिल्कुल ठीक है। ठीक है, यहाँ से भी नज़र आ रहा होगा आपको, ये देखें, ये तकरीबन ये सीधी है, इसमें बहुत ज़्यादा मसला नहीं है, हल्का फुल्का डेंट है, बाकी बहुत ज़्यादा मसला नहीं है। इसमें जो हमें मसला नज़र आया है, इस जैन का मसला नज़र आया है। ये जो जैन है, ये जो था इसका पतला था, बारीक था, तो इस वजह से ये जो लग रहा था। अभी हमने जैन इसका रिप्लेस कर दिया, चेंज कर दिया, इंशाल्लाह ये अभी नहीं लगेगा। इस मसले की वजह से बहुत सारे ऐसे होते हैं कि परेशान हो जाते हैं। ये वजह क्या है, ये आवाज़ किस तरह की आ रही है, तो आवाज़ कुछ इस तरीके की आती है कि अंदाज़ा नहीं होता। इससे अंदाज़ा ये होता है, नीचे से आप जब हाथ रखेंगे तो आपको वाइब्रेशन महसूस होगी, जब वाइब्रेशन महसूस होगी आप समझ जाए इसी का मसला है। तो अभी तक लाइक नहीं किया, लाइक कर देना, और चैनल पे न्यू है, चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब भी कर देना, साथ में बेल आइकन दबा देना ताकि आपको हर न्यू वीडियो की अपडेट मिल सके। अभी के लिए ओके, अल्लाह हाफ़िज़, इंशाल्लाह बहुत जल्द मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो।